अरे क्या बात है बाबूजी, आप तो बहुत खांस रहे हैं। आप कुछ लेते नहीं क्या? क्या करूं बेटा, बहुत कुछ लिया है, कुछ आराम ही नहीं पड़ रहा है। अरे बाबूजी तो ये लीजिए हमारा आयुर्वेद का कॉफ केयर, जिसमें मिला है तुलसी, मुलेठी, पीपली और कई सारे आयुर्वेदिक तत्व जो अच्छा। आपकी खांसी को करेंगे उड़न छू। तो पिला दो बेटा, कैसा है? ये बहुत लीजिए तकलीफ हो बाबूजी। रही है। इसको सिर्फ 2 घूंट पीजिए और देखिए आराम। आराम मिला बाबूजी? बहुत आराम मिला है बेटा। तो दोस्तों ये तो समझ ये है नहीं हमारा IMC का कॉफ केयर, जो खांसी को करे जड़ से उड़न छू।